फॉग ओस, पूरी धुंध है यहाँ और मस्त है। अभी जस्ट थोड़ी देर पहले बारिश हुई है और ठंडा ठंडा। पीछे से मूर्ति अब हर हमारे देवी देवताओं की सबकी मूर्ति। ये देखिए, ये है सुदामा जी की, जो भगवान कृष्ण हमारे सुदामा जी के पैर धो रहे हैं। ये डीमार्ट का लाया हुआ सबसे बड़ा छाता। मैंने इसको ओपन किया, ये हुआ पूरा का पूरा बड़ा। ये है, काफ़ी बड़ा है। इसमें 4 जन आराम से आ जाएंगे।